अस्सलाम वालेकुम, हरस किचन में आपका वेलकम है। आज मैं आप लोगों के साथ प्याज वाले पकोड़ों की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है और बहुत ही इजी है, झटपट बनने वाली है। और इस रेसिपी से आपको एक बेनिफिट मिलेगा कि आप ये रेसिपी अपनी अफ्तारी में ज़रूर बनाएंगे और इतनी ईजी लगेगी कि आपने पहले कभी भी इस तरीके से नहीं बनाए होंगे ये प्याज वाले पकोड़े। और इनका टेस्ट इतना मज़े का होता है कि आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें और मुझे बताएं कैसे बने आपके ये पकोड़े। तो इनके रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक बाउल ले लें, बाउल तो लाजमी लेना है। उसके बाद हमने प्याज ले लिए। प्याज मैंने 2 अदद और बड़े साइज़ के लिए और थोड़े मोटे काट लिए, ज़्यादा बारीक नहीं काटने। और इनको आराम से धोना है, ज़्यादा मसल के नहीं धोना, जस्ट एक पानी डालना है और उसको रिमूव कर देना है। उसके बाद हमने ये है हमारे पास खुश्क धनिया का दरदरा सा पाउडर, ये आपने 1 चम्मच डाल देना है। और उसके बाद हमारे पास क्रश चिली है, ये हम इसके ऊपर डालेंगे तकरीबन 1 चम्मच। और उसके बाद ये हमारे पास लाल मिर्च का पाउडर, जिससे हमारा पकौड़ों का कलर भी अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। उसके बाद आपने डाल देनी है थोड़ी सी हल्दी। और आप सोच रहे होंगे ये सारी चीज़ें तो हम वैसे ही डालते हैं, और नमक हस्बे ज़ायक़ा डालें। हाँ, आप डालते हैं ये सारी चीज़ें, लेकिन इनका जो मेथड है वो एक अलग तरीके से है। अब आपने बेसन डालना है। बेसन आपने इसके अंदर बहुत ज़्यादा नहीं डालना। कुछ लोग जब पकोड़े बनाते हैं तो उनके पकोड़े जो होते हैं वो बेसन वाले होते हैं, और जो चीज़ उसके अंदर डालते हैं वो बहुत ही कम मिकदार में होती है। हम बना रहे हैं प्याज वाले पकोड़े, तो प्याज की मिकदार हम ज़्यादा ही रखेंगे, बेसन थोड़ा रखेंगे, और हम पानी के साथ इसका एक मिक्सचर बना लेंगे। पानी हमने डाल दिया। अब मिक्सचर हमने इस तरह से बनाना है जिस तरह आप देख रहे हैं। अब हमने हाथों से ही इसको मसल के बनाना है, क्योंकि प्याज जो हमने मोटे काटे थे, साइज़ आप देख सकते हैं प्याज का ये कितने मोटे हैं और कितने लंबे हैं या बड़े हैं, ये आप देख सकते हैं। अब इनको आपने हाथों से मसल के बनाना है, और ये नहीं है कि आपने चम्मच से इसको मिक्स करना है, और ना ही आपने इसको ग्लव्स पहन के इस्तेमाल करना है, मिक्स करना है। आपने इनको हाथों से ही मिक्स करना है, मसल के इस तरह से। और प्याज में जो है वो इन मसालों का और बेसन का टेस्ट आ जाता है, बहुत ही मज़े के बनते हैं। ये देखिए प्याज कितने ज़्यादा हैं और बेसन कितना कम है। तो इस तरीके से आपने बनाना, आपका बैटर बिल्कुल इस तरीके से होना चाहिए। और हमने घी को कर लिया था गरम, और इसको गरम करने के बाद हमने हाथ से थोड़ा थोड़ा बैटर लेना है, और फिर इसके अंदर हमने इस तरह से पकोड़े बना लेने हैं। और पकोड़े हमने थोड़े चपटे साइज़ में बनाने हैं, गोल नहीं बनाने। और ये थोड़ा पिज़्ज़ा स्टाइल में बनाएंगे, जैसे मिनी पिज़्ज़ा होता है बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे। और इस पकोड़ों से जो है आपका दस्तरखान सजने वाला है। बहुत ही यम्मी और डिलीशियस पकोड़े हैं। आपने प्याज वाले पकोड़े जब भी बनाने हैं तो प्याज आपने ज़्यादा ही डालने हैं, और फिर आप जब इनको खाएंगे ना रायते के साथ या फिर केचप के साथ, तो क्या ही बात है। और अपनी अफ्तारी में दस्तरखान पे सजाएं आप प्याज वाले पकोड़े। मैंने सोचा एक बार मैंने बनाए, मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी ये रेसिपी शेयर कर दूँ। ये इतने ऊपर से क्रंची बन जाते हैं, और इनको क्रंची बनाने के लिए हमने इनको क्या करना है, बिल्कुल मीडियम फ्लेम के ऊपर या स्लो फ्लेम के ऊपर फ्राई करना है। फुल फ्लेम पे जब भी आप फ्राई करेंगे पकोड़े, वो अंदर से कच्चे रह जाएंगे, ऊपर से जल जाएंगे। तो आपने इस बात का ख्याल करना है। और जो भी मेरी रेसिपीज़ होती हैं उनमें मैं छोटी छोटी टिप्स देती रहती हूँ, क्योंकि मैं खुद जो चीज़ ट्राई करती हूँ परफेक्ट बनती है, उस चीज़ की मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और ये रेसिपी जब मैंने ट्राई की इतने मज़े के बने, क्योंकि मैंने इनको बिल्कुल स्लो फ्लेम के ऊपर छोड़ दिया था। और तकरीबन 2 से 3 मिनट के बाद फिर मैंने इनको थोड़ा सा चम्मच से प्रेस भी कर लिया था, क्योंकि मैंने सोचा कि ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे, तो क्यों ना हम इसके ऊपर थोड़ा सा ज़ोर दे दें और प्रेस कर लें, और ये अंदर से भी कुक हो जाए। और जब ये बन गए तो यकीन करें इतने मज़े के बने थे, इतने क्रंची बने थे। और प्याज जो हैं वाह, इनका तो क्या ही कहना, इनका टेस्ट बहुत ही बढ़िया था, बहुत ही अच्छा था। और प्याज वाले जो पकोड़े हैं इनका कलर भी एक अलग से आता है। और जो आप दूसरे वाले बनाते हैं, चाहे आप आलू वाले पकोड़े बनाएं, चिकन वाले बनाएं या वेजिटेबल्स वाले जो भी बनाएं, उनका कलर एक अलग से होता है। लेकिन जो प्याज वाला हम बनाते हैं ये गोल्डन होता है, क्योंकि जब भी आप सोचें हम जो चीज़ भी बनाते हैं, जब प्याज का कलर हम डार्क ब्राउन करते हैं तो वो उस चीज़ का टेस्ट भी अच्छा आता है। जैसे हम राइस बनाते हैं तो उसमें बिरयानी में, राइस में, सब कुछ में प्याज का कलर बहुत ही परफेक्ट आता है। तो ये पकोड़ों में भी प्याज का कलर बहुत ही परफेक्ट आया, और इतने क्रंची थे और मज़े के थे।
आप यकीन करें मैं तो खाती ही रहेगी, बहुत मज़े के थे। आप एक बार ज़रूर इस तरीके से ट्राई करें। और ये जो मैंने टिप्स दिए हैं ना, तो ये टिप्स आपने ज़रूर फॉलो करनी है और इस टिप्स के साथ ही बनाने हैं। जिस तरह मैंने फ्लेम का बताया है और जिस तरह प्याज की मिकदार और बेसन की मिकदार बताई है, ये आपने ज़रूर इस तरह से ट्राई करने हैं। ये देखें, ये हमारे पकोड़े बनकर तैयार हो गए। कलर तो माशाल्लाह वेरी गुड, बहुत अच्छा आ रहा है। और खाने में जब आप बनाएंगे तो आपको पता चलेगा कि इनका टेस्ट कैसा है। हमारे जो प्याज वाले पकोड़े बन के तैयार हो गए, इनका कलर जो है एक तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। और ये कलर हमारा क्यों आया, कैसे है, एक तो प्याज की वजह से है, दूसरा हमने इसके अंदर हल्दी पाउडर ऐड किया था। पकोड़ों में हल्दी पाउडर थोड़ा सा डाला करें, ज़्यादा मत डाला करें, क्योंकि हल्दी जो है वो ग़िज़ायत में भी गर्म होती है, तो आपने थोड़ा ही डालना है, क्योंकि पकोड़े तो वैसे ही गर्म होते हैं और फ्राई जब हो जाते हैं तो इनकी ग़िज़ायत और भी गर्म हो जाती है, यानी कि इनकी तासीर बहुत गर्म होती है, तो आपने थोड़ा सा डालना है। हमारे क्रिस्पी और क्रंची प्याज वाले पकोड़े बन के तैयार हो गए हैं। अब आप इनको खाएं, दस्तरखान पे इनको सजाएं, और अगर मेहमानों के आगे पेश करेंगे तो वो पूछेंगे इसकी रेसिपी, वो कहेंगे कि आपने किस तरीके से बनाए हैं, तो उनको मेरी ये रेसिपी शेयर कर दें ताकि वो भी ये वाली रेसिपी ट्राई करें। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें। अगर वो नहीं जानते कुकिंग कैसे करते हैं, किस तरह, तो मेरी रेसिपीज़ बहुत आसान होती है, उनके साथ ज़रूर शेयर करें। उम्मीद है बहुत अच्छी लगी होगी रेसिपी। अच्छी लगी लाइक करें, कमेंट करें, और थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।